दोस्तों, अगर आपके फ़ोन के स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है। जब आपने नया फ़ोन खरीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में, और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर में कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो वह सेटिंग्स कौन सा है, उसे कैसे यूज करना है, तो सब कुछ इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ स्टेप बाय स्टेप करके दिखाने वाला हूं। वीडियो बहुत ही काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत ही काफ़ी ज़्यादा नॉलेजफुल होने वाला है, तो वीडियो को जरा सा भी स्किप नहीं कीजिएगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और गाइज कंटिन्यू इस वीडियो को देखते रहिए। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं कि किस तरीके से आप अपने फ़ोन के आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, होता क्या है दोस्तों कि जब आपने नया फ़ोन खरीदा था उस समय तो आपका फ़ोन का आवाज़ बिल्कुल सही से आ रहा है, लेकिन धीरे धीरे होते होते आपका फ़ोन जैसे ही पुराना होता गया तो आपका फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ है वो कम हो गया, बहुत ही कम हो गया। तो आप अपने फ़ोन के स्पीकर के आवाज़ को कैसे इंक्रीज करोगे, सब कुछ इस वीडियो में आपको दिखाने वाला। तो उसके लिए दोस्तों आपको अपने फ़ोन के मेन सेटिंग को ओपन कर लेना है। जब आप अपने फ़ोन के मेन सेटिंग को ओपन करेंगे, थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग होता है साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ मीडिया वॉल्यूम का ये सेटिंग है, इसको आपको पकड़ना है, जितना आप चाहें उतना बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं। यहाँ पे अपने हिसाब से बढ़ा लेना है, ठीक है। पहला सेटिंग यहाँ पे वॉल्यूम बटन है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको चेक करना है मीडिया वॉल्यूम है तो ठीक है, रिंगटोन वैल्यू पे होगा तो मीडिया वॉल्यूम पे कर लेना, ठीक है। उसके बाद यहाँ से बैक जाना है, ठीक है। उसके बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, आ जाना है आपको एडिशनल सेटिंग के अंदर, इस पे आपको क्लिक करना है। थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग है एक्सेसिबिलिटी, इसके अंदर आ जाना है। जैसे आएंगे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक सेटिंग देखने को मिलेगा, जिस सेटिंग का नाम होता है मोनो ऑडियो। ये दूसरे नंबर का सेटिंग है दोस्तों, ध्यान से देखिए, ये आपके फोन के अंदर बंद होता है ये सेटिंग को आपको ऑन कर देना है। जैसे ये सेटिंग को ऑन करेंगे आपका फोन का आवाज है ना वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। तो यहाँ पे ये दूसरा सेटिंग कर लेना है। उसके बाद यहाँ से बैक जाना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है कि अगर आपके फोन के यहाँ पे स्पीकर है, इस डस्ट या कचरा घुस जाता है तो आपको करना क्या है दोस्तों कि आपके घर में कोई भी एक सुई या पिन ले लेना है और इस स्पीकर को इस तरीके से लगा कर साफ कर देना है। जो भी डस्ट कचरा धूल मिट्टी होगा वो यहाँ से निकल जाएगा और आपका स्पीकर का आवाज़ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। अभी भी दोस्तों अगर आपका फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ नहीं बढ़ रहा है तो आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा। आपको प्ले स्टोर पे आ जाना है। जब प्ले स्टोर पे आएंगे यहाँ सर्च बार है, यहाँ पे सर्च कर लेना है। एप्लीकेशन का नाम है सुपर वॉल्यूम बूस्टर। इस एप्लीकेशन को आपको इंस्टॉल कर लेना है। जैसे डाउनलोड करेंगे यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे ये बटन बंद होता है, इस बटन को ऑन कर देना है। यहाँ से 125%, 150%, 175 मैक्स आपको नहीं करना है दोस्तों। आप यहाँ से अपने हिसाब से जितना मन उतना आवाज़ बढ़ा सकते हैं दोस्तों। अगर आप अपने फ़ोन के अंदर सारे सेटिंग को इनेबल कर लेते हैं ना तो आपका फ़ोन का आवाज़ है ना वो 110% आपका बढ़ जाएगा। तो दोस्तों हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे कि आप अपने फ़ोन की आवाज़ को किससे इंक्रीज कर सकते हो। हमारी वीडियो से अगर आपका फ़ोन का आवाज़ बढ़ जाता है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं। ये वीडियो आपको कैसा लगा ये भी हमें बताएं। वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा। मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ, नई वीडियो।